الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربي زدني علما ربي زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم فقهنا في الدين آمين يا رب العالمين يا مقلب القلوب ثبت قلبي على ديني يا حي يا قيوم برحمتك استغيث واستهلي شاني كله ولا تكلني الى نفس طرفة عين اللهم اني اسالك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا آمين يا رب العالمين. الحمد لله دور قرآن کے 2021 کا اس سیشن آپ تمام کا تہ دل سے استقبال ہے. الحمد للہ اللہ کا بہت بہت شکر ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر سے ایک بار ہمیں جمع کیا, ہمیں قرآن کی طرف موڑ دیا, ہمیں فارغ کر دیا کہ ہم قرآن کو پڑھیں, ہمیں سمجھیں. یہ اللہ کی سب سے بڑی نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے کہ اللہ ہمیں اس طرف موڑ دے, اپنی کتاب کی طرف جوڑ دے. اس پر سب سے پہلے ہم شکر ادا کریں گے کہ اللہ تیرا شکر ہے کہ پھر ایک بار ہماری کوتاہیوں کو نظر انداز کرتے ہوئے, ہماری کمی بیشیوں کو اللہ تعالیٰ بھلاتے ہوئے ہمیں اس بہترین کتاب سے جڑنے کا موقع عطا کیا. انشاءاللہ سیشن کا ہم آغاز کرتے ہیں تلاوت قرآن سے. ایک حدیث ہے, سماعت فرمائیے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو لوگ اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے ہیں اور اس کی تعلیم میں باہم مصروف ہوتے ہیں تو ان پر سکینت نازل ہوتی ہے اور رحمت انہیں ڈھانپ لیتی ہے اور فرشتے انہیں گھیر لیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ان کا ذکر اپنے پاس موجود فرشتوں میں کرتا ہے. سبحان اللہ, خوشی محسوس کریے اللہ کے اس فیض کو, اللہ تعالیٰ کے اس اعجاز کو. اگر ہم قدر نہیں کریں گے تو ہم کھو بیٹھیں گے. اللہ کی دی ہوئی اس نعمت کی قدر کرنے کے لیے ہم اللہ تعالیٰ کا بہترین شکر اس کا بہترین استعمال کرتے ہوئے کر سکتے ہیں. اللہ کے ذکر کی بڑی فضیلت ہے اور جب ہم اکٹھے ہو کر اللہ کو یاد کرتے ہیں تو اجر و ثواب میں کئی کئی گنا ہم اجر جو ہے نا اس سے بڑھ جاتا ہے ہمارا. سبحان اللہ. تو تلاوت قرآن کے لیے میں دعوت دیتی ہوں ہماری بہن اسماء ندیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں انشاءاللہ سورہ فاتحہ کی تلاوت کر رہی ہوں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب بالعالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اس کا ترجمہ ہے, تمام تعریف اور شکر اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے, بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے, بدلے کے دن کا مالک ہے. ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ سے ہی مدد چاہتے ہیں. ہمیں سیدھی راہ دکھا, ان لوگوں کی راہ جن پہ تو نے انعام کیا, ان کی نہیں جن پہ غضب کیا گیا, اور نہ ہی ان کی جو گمراہ ہوئے. صدق الله العظيم.
जज़ाकअल्लाह खैर बहन, अल्लाह ताला आपको दोनों जहां में इतना उज़र अता करे। अल्हम्दुलिल्लाह सुमा अल्हम्दुलिल्लाह। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक ताला के कुछ फरिश्ते हैं जो अल्लाह के जमीन पे चक्कर लगाते रहते हैं, वो अल्लाह के जिक्र की मंजलिसों को तलाश करते रहते हैं। जब वो कोई ऐसी मंजलिस पाते हैं जिसमें अल्लाह का जिक्र होता है तो इसके साथ बैठ जाते हैं। वो एक दूसरे को अपने पैरों से इस तरह ढांप लेते हैं कि अपने और दुनिया के आसमान के दरमियान की वसत को भर देते हैं। जब लोग मुंतशिर हो जाते हैं तो ये फरिश्ते भी ऊपर की तरफ जाते हैं और आसमान पर चले जाते हैं, तो अल्लाह अज़्वजल इनसे पूछते हैं, हालांकि वो इसके बारे में सबसे ज्यादा जानने वाले हैं, तुम कहां से आए हो? अल्लाह ताला पूछते हैं, फरिश्ते कहते हैं कि हम जमीन में तेरे बंदों की तरफ से होकर आए हैं जो तेरी पाकीज़गी बयान कर रहे थे, तेरी बड़ाई कह रहे थे और सिर्फ तेरी ही माबूद होने का इकरार कर रहे थे और तेरी हमद सना कर रहे थे और तुझी से मांग रहे थे। वो मुझसे क्या मांग रहे थे? उन्होंने कहा, वो आपसे आपकी जन्नत मांग रहे थे। फरमाया, क्या उन्होंने मेरी जन्नत देखी है? उन्होंने कहा, परवरदिगार नहीं। फरमाया, अगर उन्होंने मेरी जन्नत देखी होती तो क्या होता? किस लिहाज और किस दर्जे से वो लोग मांगते होते? वो कहते हैं, वो तेरी पनाह मांग रहे थे। अल्लाह ताला पूछते हैं, और वो क्या मांग रहे थे? तो फरिश्ते कहते हैं, वो तेरी पनाह मांग रहे थे। वो किस चीज से मेरी पनाह मांग रहे थे? उन्होंने कहा, ये तेरी आग से। ए रब, फरमाया, क्या उन्होंने मेरी आग देखी है? उन्होंने कहा, ए रब नहीं। फरमाया, अगर वो मेरी जहन्नुम देख लेते तो इनका क्या हाल होता? वो कहते हैं, वो तुझसे गुनाहों की बख्शिश मांग रहे थे। तो वो फरमाता है, मैंने इनके गुनाह बख्श दिए और उन्होंने जो मांगा मैंने उन्हें अता कर दिया, और उन्होंने जिस चीज से पनाह मांगी मैंने पनाह दे दी, यानी दोजख की आग से। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, वो फरिश्ता कहता है, परवरदिगार, इनमें फला शख्स भी मौजूद था जो सख्त गुनहगार बंदा वहां से गुजरते हुए उनके साथ बैठ गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो अल्लाह इरशाद फरमाते हैं, मैंने इसको भी बख्श दिया। ये ऐसे लोग हैं कि इनकी वजह से इनके साथ बैठ जाने वाले भी महरूम नहीं रहते। यह हदीस है सही मुस्लिम की 6839, किताब जिक्र वही दुआ और तौबा के इस्तग़फार बाब की तरफ से। तो बहनों, आप तमाम लोग इस हदीस का मफहूम समझ गई हैं, इन महफिलों की बरकत भी हम सब समझ गए। हम अपनी इन कोशिशों के जरिए से हम अल्लाह से तलब करेंगे, अल्लाह से हम जन्नत तलब करने वाले हैं। नहीं शेन, हम अल्लाह ताला से जन्नत से कम किसी चीज पे राजी नहीं होने वाले। ऐसी मजलिसों में दुआएं कबूल होती हैं, सुभान अल्लाह। जो कि ये वर्चुअल क्लास है, लेकिन अल्लाह सुभान ताला की मजलिसों को महसूस करिए। हम एक मस्जिद में पढ़ा करते थे, हम किसी घर में पढ़ा करते थे, हमारी महदूद तक थी, लेकिन अब अल्लाह की रहमत वसी हो चुकी है। अल्लाह की रहमत से उम्मीद है कि अल्लाह सुभान ताला इस इंटरनेशनल लेवल पर हमें इन फरिश्तों के जरिए से ढांप ले। अल्लाह सुबहाना ताला हमारी तमाम पिछली कोताहियों को उस रमजान से आने वाले रमजान के दरमियान और पिछली जिंदगी में किए गए हमारी कोताहियों को, हमारी सरकशी को जानते बूझते लोगों के बीच अकेले में आंखों से, जुबान से, हाथ से, कान से जो गुनाह हमारी सरजद हुए हैं, अल्लाह सुबहाना ताला हमें बख्श दे। हमें अल्लाह सुबहाना ताला पाक और साफ करके इस बेहतरीन कलाम को हमारे दिलों में उतार दे, हमारी जिंदगियों का इसे हिस्सा बना दे। आमीन सुमामी।
कुछ एक जायजा हम सूरह फातिहा शुरू करने से पहले मैं कुछ जायजा आपके साथ डिस्कस करती हूँ। ये मेरे सबसे पहले मेरे अपने लिए कुछ पॉइंट्स हैं, मैंने अपने लिए लिखे हैं, आप लोग अपने साथ लिखिएगा। जरूर पेन और बुक का इस्तेमाल करिए। अल्लामा बिल कलम, अल्लाह सुभान तआला ने कुरान में खुद फरमाया है कि कुरान में जो है कलम के जरिए से एक बहनों से गुजारिश है कि प्लीज अपने माइक्स चेक करते रहिएगा क्योंकि रिकॉर्डिंग्स भी हो रही है और दूसरे बहनों को भी इससे मुश्किल पेश आती है। प्लीज अपने रिकॉर्डिंग्स और वॉलंटियर्स प्लीज चेक करते रहिएगा माइक्स और जो है ना कैमराज भी साथ साथ। तो सबसे पहले अपने मुहासिबे के लिए मैंने कुछ सवाल लिखे हैं, आप लोग भी पेन और पेपर ले लें और इस सवाल को अपने लिए कर लें। हम तमाम इस चीज से आगाह हैं कि हम बहुत बड़ी चीज हासिल करने वाले है ना। इससे पहले वो मैं आपको और मुझे अपने आप को इस हदीस के जरिए से अपनी नियतों को चेक करने की दावत दे। इनमल आमालु बिनियात, अगर हम अपनी नियतों को और अपने जहन को वसी कर लेते हैं तो हम बहुत बड़ी चीज हासिल कर सकते हैं, ना सिर्फ कुरान पहल बल्कि इससे बाबरकत और भी जितनी भी बरकतें जुड़ी हुई हैं हम उसे भी अपने अंदर अपनी जिंदगी में और अपने नामा अमल में चुन चुन कर पिरो सकते हैं। तो सबसे पहले हम अपनी नियतों का जायजा ले रहे हैं। बस सवाल मैंने अपने लिए लिखा है, क्या मैंने अपनी नियत चेक कर ली है? मैं इस दौरे कुरान को क्यों ज्वाइन करना चाह रही थी? मेरा मकसद क्या है? जवाब आपने खुद लिखना है, ठीक, क्योंकि सबके जवाब अलग अलग होंगे। किसी फ्रेंड ने दावत दी थी, किसी ने कॉल करके रिक्वेस्ट की थी, या मुझे शौक हो रहा था कि नहीं आपकी बार रमजान आने से पहले पहले मैं कुरान से जुड़ जाती हूँ ताकि मैं अपना तज्जिया कर सकूं, मैं अपने आप को पाक साफ करके रमजान में दाखिल हूँ, है ना। ऐसे बहुत सारे जवाब हो सकते हैं, तो अपना जवाब लिखिए बिल्कुल सिंसियर होकर। इसमें कोई जो है ना कोई भी चीज हम अपने आप से लोगों को हम जो है ना चीट कर सकते हैं, लेकिन अपनी जो जर्नल्स हैं, अपनी जो सेल्फ मुहासिबे की बुक है उसमें हम सही लिखेंगे। अगर गलत जवाब दिख रहा, हाँ उसने मैसेज किया था मैं ज्वाइन कर लियो, अब मैं दिस इज द पॉइंट कि मैं अपनी नियत को दुरुस्त कर लूं ताकि मेरे अजर में मेरे नामाए आमाल में मैं बेहतर से बेहतर जो है ना नेकियां जमा कर सकूं, ठीक। क्या मैंने अल्लाह की रजा को, सेकंड सवाल है, क्या मैंने अल्लाह की रजा को मकसद बनाया है? यानी मेरा कुरान पढ़ने का मकसद, मेरा इस ग्रुप से जुड़ने का मकसद ये है कि मैं अल्लाह की रजा हासिल करूं। प्यारी बहनों और बहुत ही प्यारी साथियों, अल्लाह की रजा, अल्लाह की मोहब्बत तमाम जो है इबादतों में और तमाम जो है ना जिंदगी के काम में बेहतरीन चीज जो हम कर सकते हैं अपनी जिंदगियों में, अल्लाह की मोहब्बत। जिस दिल में अल्लाह की रजा और मोहब्बत तल बन जाती है, मकसद बन जाता है, फिर अमल उसके लिए बहुत आसान हो जाता है। तो क्यों ना हम इस दौरे कुरान में अल्लाह की रजा और अल्लाह की मोहब्बत तलब करें, है ना। थर्ड सवाल, क्या मैंने कुरान के इल्म को अमल करने की नियत से इस ग्रुप को या इस दौरे कुरान को ज्वाइन किया है? क्या मैंने, सवाल है, क्या मैंने इस दौरे कुरान को यानी जो इल्म मैं हासिल करूंगी उसे अपने अमल में ढालने की नियत कर ली है? नहीं की है तो दिस इज द पॉइंट, अपने लिए नियत चेक कर ली, ठीक है। जितना बड़ा हमारी नियत होगी उतने ज्यादा हमारे अजर होंगे, क्योंकि अगर बहुत सारे अहकामात हम पढ़ने वाले हैं, हो सकता है वो हम नहीं कर पाए, हो सकता है कि वो जिंदगी में वो हालात नहीं आ रहे, लेकिन हमने नियत तो कर ली है तो अजर हमारे पास, अल्लाह से उम्मीद है कि अल्लाह हमें उसका अजर जरूर अता करेंगे, ठीक। थोड़ी सी बात घर की प्लानिंग की तरफ, ऐसे ही तो हम नहीं जुड़ सकते, हम रेस्पॉन्सिबल मदर्स हैं, हम रेस्पॉन्सिबल वुमेन्स हैं, है ना। रबुल बैत है, अल्लाह ताला ने हमें घर की जिम्मेदारी दी है, तो उसकी तरफ हमारी टीचर हमेशा सिखाती थी कि कोई भी काम अगर हम जिम्मेदारी में ले रहे हैं, कोई भी काम सीख रहे हैं, उससे पहले अपने घरों से फारिग हो जाए। जैसे कि क्या मैंने अपने घर के तमाम जिम्मेदारियों को अदा कर लिया है? अपने और बच्चों के नाश्ते का इंतजाम प्री प्लान्ड होना चाहिए। अगर आज कोई ऊपर नीचे हो गया है, लेकिन अगले सेशन से जरूर ख्याल रखें कि हमारा सीखना किसी के तकलीफ का बास ना हो। नाश्ता होना चाहिए, प्लानिंग होनी चाहिए, शावर, खुद का सेहत और तमाम चीजों से फारिग हूं, ठीक। और एक सवाल, क्या मैं आज उतनी ही खुश हूं
जब मैं कैरियर के किसी स्पेशल ओकेशन पे खुश हुआ करती थी। खुशी हो रही है, मुझे बहुत ज्यादा खुशी हो रही है, पता नहीं रात से ही मेरा एक्साइटमेंट था कि फिर से अल्लाह ताला हमें कुरान से गुजार रहे हैं। लाइक्स डालिएगा अगर आप लोगों को खुशी हो रही है कि अल्लाह ताला ने आपको फिर से एक बार पूरी कुरान पढ़ने का मौका अदा किया। और एक मेरे मुहासिबे के लिए कुछ सवाल होंगे, क्योंकि देखिए अल्लाह ताला ने भी कुरान में जो इल्म का जरिया बताया है वो यही है कि सवालात के जरिए से अल्लाह सुभाना ताला, क्या तुम ये जानते हो, क्या तुमने वो देखा है, क्या तुम ये करते हो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी कई अहादीस में मिलते हैं, क्या तुम ये जानते हो कि वो बदनसीब शख्स कौन है, इस तरीके से सवाल करते थे। तो सवालात क्या है, हमारे ब्रेन स्टॉर्मिंग के लिए होते हैं। ठीक, तो एक बहुत ही अहम सवाल मैंने अपने लिए लिखा है, क्या मेरे घर में कुरान नहीं है, क्या मेरे पास तर्जुमा नहीं है जो मैं इस तरीके से ग्रुप ज्वाइन करके सीखना पड़ा। इसका जवाब है कि जब हम एक साथ कई साल हो गए, हम तमाम की उम्रें अगर हम काउंट करने मिलते हैं, हम स्वीट 16 के होंगे, स्वीट 20 के होंगे, 30s में होंगे, 40s में होंगे, लेकिन आप दिल से मुहासबा अगर करेंगे, दिल से अगर हम सोचेंगे, तो हम एक साथ बैठकर अकेले पूरी कुरान इतने कम अरसे में या इतने सालों के अरसे में अकेले पढ़ना एक मुश्किल तरीन काम है। तो इस तरीके से जुड़ने से क्या है, हम लोगों को आसानी होती है और कभी भी जो है ना अल्लाह ताला ने ग्रुप्स में जमात में अल्लाह ताला बरकत देते हैं, अल्लाह का हाथ होता है। ठीक, तो इस तरीके से। उसके बाद है, क्या मैं मेंटली फिजिकली इमोशनली रेडी हूं अल्लाह की किताब को अपने अंदर जज्ब करने के लिए। सूरह हशर में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब कुरान को नाजिल किया जा रहा था तो जो पहाड़ थे वो लरज रहे थे, यानी ये जो इसके जो अहकामात हैं, इसकी जो जलील व कद्र किताब जो है ना, इतनी जलील व कद्र किताब है कि उसे हमें हासिल करने के लिए मेंटली फिजिकली इमोशनली एंड स्पिरिचुअली बहुत ज्यादा स्ट्रांग होना, बेशऊरी में इल्म हासिल नहीं करना, शऊर के साथ एकदम मेंटली प्रिपेयर्ड, अल्लाह मुझसे कर रहा है, अल्लाह मुझसे बात कर रहा है, फिजिकली एकदम स्ट्रेट, ऐसे नहीं कि थके हुए हैं, रात की नींद कंप्लीट नहीं, घर के काम कंप्लीट नहीं, वैसे हालत नहीं, बिल्कुल मेंटली फिजिकली फ्रेश होना चाहिए। एंड इमोशनली, इमोशनली का इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे कि दिल एकदम साफ हो, कोई गुस्सा नहीं, कोई बग्स नहीं, क्योंकि गंदी जगह पर जो है ना साफ चीज को नहीं रखा जा सकता, तो दिलों की सफाई बहुत ज्यादा जरूरी, इमोशनली अपने आप को हल्का रख, ठीक है। एंड स्पिरिचुअली अल्लाह से बात करना, अल्लाह से कलाम करने का मौका मिल रहा है, ऑब्वियसली हमारी ग्राफ ऊंची ही रहेगी। शैतान कुरान वालों को बहुत ज्यादा फॉलो करता है, जब भी क्या जहां कोई खजाना रहता वहीं चोर मंडलाते हैं, तो इस तरीके से शैतान मुझे और आपको बहुत रुकावटें पैदा करेगा, ऐसी ऐसी बातें याद दिलाएगा जो हम नॉर्मली नहीं करते। तो क्या करना है, हमें को अस्कार पढ़ना है, सुबह शाम के अस्कार पढ़ना है, और अल्लाह ताला से पनाह मांगना है कि कोई डिस्ट्रैक्शन, कोई ऐसी मसरूफियत ना आए कि मैं इस सिलसिले से दूर हो जाऊं। और अपने आप को, एक छोटा बच्चा जब नर्सरी में जाता है, जिस तरीके से इल्म हासिल करने के लिए अपने आप को वो एक्साइटेड होता है, उस तरीके से अपने आप को सोचे, एक मासूम बच्चे की तरह जो है ना हम कुरान को अपने दिल पे लेने के लिए रेडी हो जाएं। और ऐसा भी हो सकता है कि दौरे कुरान के मरहले में हमें कभी महसूस होता है कि ये आयत पे मैं अमल कर लूंगी, ये आयत थोड़ा सोचना पड़ेगा, ऐसे भी कई मरहले आ सकते हैं, शैतान ऐसा डाल सकता है, उसे कठिन दिखाएगा, उसे मुश्किल दिखाएगा, उन हालात के लिए भी हमें अभी से रेडी रहना। तो कोई अहकाम ऐसा नजर आता है तो मैं अभी से उसके लिए नियत करती हूँ कि अल्लाह ताला मुझे उन मराहल और उन आयतों पर जो नहीं अमल कर सकती हूँ अहकाम पर, अल्लाह मेरे लिए आसान करे, ठीक है। और अल्लाह ताला से, जैसे अब कोई भी अहकाम ऐसे आते हैं, जैसे सदक़े की आयत आ रही है, खाना खिलाने की आयत आ रही है, पर्दे की आयत आ रही है, वक़ूलु क़ौलन हुस्ना की बात आ रही है, अच्छी बात करने की बात आ रही है, तो उस वक्त हम कैसे करेंगे। जैसे कि मैंने अपने लिए लिखा है कि अगर सदक़े की आयत आ रही है तो उसी वक्त में कोई हाफ केडी हो गया, 100 रुपए हो गए, 50 रुपए हो गए, कोई भी एक छोटी सी रकम निकाल कर उसी वक्त अमल की नियत से शुरू कर दूं और अल्लाह से दुआ करें कि ये मेरी स्टार्टिंग पॉइंट है, यहां से मेरे दिल को और हाथ को अल्लाह ताला आप सदक़े के लिए और खैर के कामों के लिए खोल दीजिए। ठीक,
ٹھیک ہے نا, کوئی کھانا کھلانے کی بہت تلقین کی گئی ہے تو ہمارے اطراف میں مسکین ہوتے ہیں, ہمارے ہیلپرس ہوتے ہیں, ہم ضرور ایک وقت کا کھانا انہیں پرووائڈ کر سکتے ہیں نا. اگر گھر پہ کوئی اویلیبل نہیں ہے, گھر کے باہر جائیے, مزدوروں کی لائن ہوتی ہے, ہم کوئی بھی سینڈوچ خرید کر یا کوئی جوس خرید کر انہیں دے دیں گے, کیونکہ کھانے کھلانے کی بہت زیادہ اللہ تعالیٰ نے, یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, جیسے جیسے عمل کرنے کے پوائنٹس آئیں گے ہم جو ہے نا ان پر عمل کریں گے. اور لاسٹ پوائنٹ میں نے دور قرآن کے لیے اپنے لیے لکھا ہے کہ مجھے تبلیغ کام کرنی ہے, کیونکہ قرآن کے فرائض میں سے ایک فرض ہے کہ جو ہم سیکھتے ہیں اسے لوگوں تک پہنچانا. فرحت آپ کا مائک میوٹ ہو گیا ہے. پھر سے انمیوٹ کریں. جی جی بہت دیر سے ہو گیا تھا کیا, مجھے نہیں پتا چلا, سوری. نہیں نہیں کوئی بات نہیں, آپ کنٹینیو کر سکتے ہیں. جی تو مجھے لاسٹ جو کام کرنا ہے دور قرآن کے درمیان, میں اپنے روز جو سن رہی ہوں اسے جو ہے نا اپنے گھر والوں کے ساتھ, کیونکہ قرآن کا ایک حق ہے کہ اسے جو سیکھیں ہم اسے پہنچائیں, ہے نا. تو سب سے پہلے اس کے ہمارے حقدار ہوتے ہیں ہمارے گھر والے, تو پہلے ہم کیا کریں گے اپنے گھر والوں کے ساتھ ان چیزوں کو ڈسکس کریں گے. روز کے ہمارے جو پوائنٹس ہوں گے ہم اس میں سے اہم پہلو اور اچھے انداز میں, ایسا نہیں کہ ایک ہوم ورک ہے بھائی ہمیں دیا گیا ہے ہمیں ڈسکس کرنا ہے پلیز کم اینڈ لسن, ناٹ دیٹ وے. اچھے انداز میں, پتا ہے میں نے آج یہ سیکھا, اللہ قرآن میں یہ کہتا ہے, اللہ اتنا پیارا ہے, اللہ ہم سے اتنی محبت کرتا ہے, پتا ہے نماز کا اتنے بار احکام آیا ہے, ایسے اچھے انداز میں اپنے گھر والوں کے ساتھ ڈیلی 10-15 منٹس ڈسکس کرنا ہے. امیجن کتنی بڑی چیز آپ پوری قرآن دھیرے دھیرے 10-15 منٹ کے وقفے کے ساتھ آپ پوری قرآن ان کے ساتھ ڈسکس کر لیں گے, اس سے بڑا ریوارڈ کیا ہوگا اپنے بچوں کے لیے, فیملی کے لیے, اس سے بڑا تحفہ کیا ہوگا, ہے نا. اس چیز کو ہلکا نہ لیں, میں اپنے لیے اور آپ اپنے لیے یہ ہوم ورک رکھ لیں کہ مجھے ڈیلی کچھ پوائنٹس جو ہے نا 10-15 منٹس فیملی کے ساتھ شیئر کرنا. اور کچھ بہنیں ایسے بھی ہو سکتی ہیں جو اکیلی ہیں, کسی سے زیادہ کانٹیکٹ نہیں کر پاتے ہیں, تو وہ لوگ اپنے سوشل میڈیا پہ استعمال کریں, اپنے فون پر, سٹیٹس پر, فیس بک پر, ٹویٹر پر, جو بھی آپ کی پہنچ ہے اس پر ہم ضرور ان چیزوں کا بہترین آپ کو جو ہے نا انداز میں لکھ کر یا پکچرائز کر کے ہم اسے اپڈیٹ کریں گے کہ قرآن کے ان آیاتوں میں یہ چیز ہے. بہنوں یاد رکھیے, اگر ہم ان سوشل میڈیا سے ہٹ جاتے ہیں تو باطل ریڈی ہے ان چیزوں کو آکوپائی کرنے کے لیے. اگر حق ان میڈیاز کے ذریعے سے عام نہیں ہوگا, حق کو ہم نہیں پھیلائیں گے تو باطل اس پر چھا جائے گا. ان چیزوں کو غرض سمجھنے کے بجائے ان چیزوں کا صحیح استعمال خود بھی کرنا ہے اور اپنے آگے جنریشنز کو بھی اس کا صحیح استعمال سکھانا ہے, ٹھیک ہے نا. ان چیزوں کو معیوب سمجھ کر ہمیں چھوڑ نہیں دینا ہے اس کا صحیح استعمال. بے شک ہر چیز میں خیر اور شر دونوں موجود ہوتے ہیں, لیکن مومن کیا ہے, پوزیٹیویٹی سے بھرپور ہوتا ہے, ہر چیز کا پوزیٹیو پہلو ہوتا ہے. اگر ہم اس چیزوں سے آنکھ موچ لیں گے, اس کو معیوب سمجھیں گے تو پھر باطل اپنا پرچار کر دے, جب ہم جو ہے نا پھر پچھتاتے رہنا پڑے گا. دوست کرنا کیا ہے, سوشل میڈیا کو اکوپائی کرنا ہے اپنے فیس بکس پہ, رمضان کے تعلق سے, آیتوں کے تعلق سے, بہت پیاری آیتیں ہیں. پتا ہے کئی لوگ ایک ایک آیات اور ایک ایک حدیث پڑھ کر انسپائر ہو جاتے ہیں نان مسلمس کے, اچھا قرآن از سو پریٹی, کیونکہ اتنا زیادہ پروپوگنڈا اگینسٹ میں ہے کہ اس زہر کو مٹانے کے لیے کیا بھڑے اندھیرے میں اگر چھوٹی سی روشن بھی, اگر ہم چھوٹا سا چراغ بھی روشن کر لیتے ہیں تو بڑے اندھیرے کو مٹانے کے لیے کافی. تو ہو سکتا ہے کہ ہماری ان طرح کی کوششوں سے کوئی نہ کوئی جو ہے نا اسلام کی غلط فہمی کو اور ان چیزوں کو ہم جو ہے نا دور کرنے میں کامیاب ہوں. تو سبحان اللہ, یہ کچھ پوائنٹس تھے, امید ہے کہ آپ لوگوں نے سمجھ لیا ہے اور اسے لکھ بھی لیا ہے, اور اسے انشاءاللہ میں بھی فالو کروں گی اور آپ بھی فالو کریں گے. اور نیتوں کا درست کرنا اس کی مثال بہترین ہے, ہم پرسنالٹی ڈیولپمنٹ کورس میں پڑھے تھے, اگر وہ بہنیں میرے ساتھ ہیں تو وہ ریلیٹ کریں گی اس چیز کو, کہ اس کی مثال کیسی ہے معلوم, پیراشوٹ کے جیسی ہے.
बड़ी नियत, जब जब हम यानी पैराशूट को हवा में उड़ाने की कोशिश करते हैं तो वो जो फोल्डेड रहता है, जो वो सुखड़ा हुआ रहता है, तो वो उड़ नहीं सकता। इन द सेम वे अपनी नियतों को, अपने इमोशंस को एकदम उस पैराशूट की तरह महसूस करें, अपने हाथों को फैलाएं कि मैं बहुत बड़ी चीज अल्लाह का कलाम अपनी जिंदगी में उतारने वाली हूँ। तो उस पैराशूट की तरह अपने आप को एक्सप्लोर करें, अपने आप को एक्सपैंड करें। इंशाल्लाह आप भी इसी तरीके से तरक्की, दुनिया और आखिरत की तरक्की और खुशी और मसरत हासिल, अल्लाह की रजा हासिल जरूर कर पाएंगे। तो फील दैट पैराशूट इन योरसेल्फ। चले इंशाल्लाह तिलावत हो चुकी है, सूरह फातिहा का आगाज करते हैं। अल्लाह ताला से बहुत सारी दुआ है कि अल्लाह ताला जिस तरीके से खैर से शुरू करा रहे हैं हमारे अपने फजल से, खैर से इसे मुकम्मल भी अपने करा दे, खैर वाफियत का मामला रखे, कोई आफियत, कोई परेशानी या कोई मुसीबत या कोई हादसा हमें इससे दूर ना करे, कोई गलत मसरूफियत ना करे। अल्लाह ताला हम सबको इस्तकामत अता फरमाए और इसे जोड़ दे। ठीक है, चलते हैं सूरह फातिहा की तरफ जिसकी तिलावत हो चुकी है। मैं पहले इसका तरीकाकार ये है कि हम ज्यादा डिटेल में तो नहीं जा सकते, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि जिन बातों की वजाहत की जरूरत होती है हम वहां पर जरूर ठहरेंगे और उन आयतों को अपने अमल के लिहाज से, तशरीह नहीं तो भी अमल के लिहाज से हम उन आयतों को जरूर लेंगे। हमारी डिटेल जो क्लासेस होती हैं वहां पर हम तशरीह लफ्जी माने और उसकी जो है ना आयत नुज़ूल का भी जिक्र करते हैं, क्योंकि ये दौरे कुरान है तो हम इसमें आयतों की तिलावत देखेंगे और उसका तर्जुमा और ब्रीफ में जो है ना उसके अमल के पॉइंट्स। ठीक, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहमान और रहीम है। तारीफ अल्लाह ही के लिए है जो तमाम कायनात का रब है, रहमान और रहीम है, रोज़े जज़ा का मालिक है। हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं, हमें सीधे रास्ता दिखा, उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम फरमाया, जो मातूब नहीं हुए, जो भटके हुए नहीं है। आमीन। सूरतुल फातिहा 7 आयतों की एक मुकम्मल सूरत है। इब्ने अब्बास से मरवी है कि हमारे दरमियान जिब्राइल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे कि ऊपर से एक आवाज सुनाई दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सर उठाया तो जिब्राइल अलैहि सलाम ने फरमाया, यह आसमान का दरवाजा है जिसे सिर्फ आज के दिन खोला गया है, आज से पहले कभी नहीं खोला गया था। फिर इससे एक फरिश्ता उतरा तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ये फरिश्ता जो जमीन की तरफ उतरा है, ये आज से पहले कभी नहीं उतरा। फिर इससे इस फरिश्ते ने सलाम किया और कहा कि आपको इन दो नूरों की खुशखबरी हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिए गए हैं, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किसी नबी को नहीं दिए गए थे। इनमें से एक सूरह फातिहा है और दूसरी सूरह बकरा। सूरह फातिहा बहुत खास सूरत है, मुफस्सिरीन ने इसके 36 नाम गिनवाए हैं। ये वाहिद सूरत है जिसकी फजीलत और तारीफ खुद अल्लाह ने कुरान मजीद में फरमाई है। सूरह हिज्र आयत नंबर 85, वलकद आतैना सबअम मिनल मसानी वल कुरआनिल अजीम, हमने कुरान में 7 ऐसी तअज़ीम वाली आयतें नाजिल की हैं। तो ये कुछ थी सूरह फातिहा के ताल्लुक से इम्पोर्टेंस। अब देखते हैं इसकी ब्रीफ सी तशरीह। कुरान का पहला लफ्ज क्या है? कुरान का पहला लफ्ज अल्लाह ताला ने जो पसंद फरमाया है वो है अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह यानी अल्लाह ताला जिस चीज कलाम का शुरुआत में ही हमें क्या सिखा रहे हैं, ग्रेटिट्यूड की दावत दी गई है। अल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह में तारीफ भी है और अल्हम्दुलिल्लाह में शुक्र भी है, तो एक जामे लफ्ज से अल्लाह ताला ने इसकी शुरुआत की है। तो अगर हम सूरह फातिहा की अगर एक लफ्ज में हम डिफाइन करें कि सूरह फातिहा में क्या है, सूरह फातिहा एक दुआ है जिसमें अल्लाह सुभान व तआला ने दुआ करने का सलीका सिखाया है और सूरह फातिहा में अल्लाह ताला ने शुक्र का सलीका बताया है। लफ्ज शुक्र से शुरू हो रहा है और लफ्ज शुक्र को सिखाया गया है सूरतुल फातिहा में। और अल्लाह सुभान व तआला रब्बुल आलमीन है। अल्लाह सुभान व तआला क्या है?
रबुल आलमीन है, नॉट ओनली ये दुनिया के बल्कि दुनिया के हर तरफ के आलमीन का एक वर्ड है जो पूरे आलमों को डिफाइन करता है। ठीक है, चाहे वो जिनों का आलम हो, सितारों का हो, हमें दिखने वाला हो, हमें नहीं दिखने वाला हो, इस तमाम समंदर के अंदर हो, चरिंद हो, परिंद हो, तो पूरे जिनों का, तमाम चीजों का कौन है? दुनिया का भी और क़यामत के दिन का भी मालिक अल्लाह रब्बुल आलमीन है। तो अल्लाह का शुक्र और अल्लाह सुभान तआला की बड़ाई के जो के तमाम आलमीन का रब है, तारीफ के साथ काम शुरू हो रहा है। और क्या है, और सेकेंड एट्रीब्यूट जो अल्लाह सुभान तआला के बताए गए हैं वो कैसा है? अर्रहमान अर्रहीम। रब होने के साथ साथ जो खुसूसियत अल्लाह ताला ने अपनी फर्स्ट कॉल दिखाई है, मैं रब्बुल आलमीन हूँ, किसी चीज की ओनरशिप रखने के बाद यूजुअली इंसान कहार हो जाता है, जब बाहर हो जाता है, लेकिन इस तमाम चीज की ओनरशिप रखने के बावजूद मेरा रब कैसा है, मेरा और आपका रब कैसा है? रहमान और रहीम है। रहमान मतलब के तमाम चीजों पर, रहमान की अगर हमने सिफत अगर मैं अपने बच्चों के साथ या आप अपनी फ्रेंड्स के साथ डिस्कस कर रही होंगी तो रहमान है का मतलब कैसे डिफाइन करेंगी? ठीक, इसका शॉर्ट हमको पता होना चाहिए। रहमान की एक सिफत यह है कि अगर हम दुनिया में देखते हैं तो अल्लाह सुबहाना ताला तमाम को खिला रहे हैं, अल्लाह सुबहाना ताला काफिर को भी खाना दे रहे हैं, अल्लाह ताला मोमिनों को भी खाना दे रहे हैं, अल्लाह ताला तमाम को अपने रहमान की सिफत में थामे हुए हैं। लेकिन क्या है, क़यामत के दिन रहीम होंगे, अल्लाह की मर्सी, अल्लाह सुबहाना ताला की रहमानियत क़यामत के दिन सिर्फ मोमिनों पर होगी। अल्लाह सुबहाना ताला रहमान है, अल्लाह सुबहाना ताला रहीम है, अल्लाह सुबहाना ताला अपने इन एट्रीब्यूट्स को गिनवा रहे हैं। अल्लाह चाहता तो कह सकते थे अल्लाह सुबहाना ताला मैं कहार हूँ, मैं जब्बार हूँ, इस तरीके से अल्लाह ताला इंट्रोड्यूस नहीं करे। कतबा अला नफ्सी रहमा, हम सूरह आराफ में पढ़ने वाले हैं कि अल्लाह सुबहाना ताला ने अपनी नफ्स पर, अपनी जात पर जो है ना रहमानियत को रख ली है, अपनी रहमानियत को लिख दी है। सुबहान अल्लाह, इतना प्यारा तारुफ मेरे और रब की, आपके रब के साथ शुरुआत हो रही है, मोहब्बत महसूस करें। हमने अपने पॉइंट्स में लिखा था एहतसाबी कि मुझे अल्लाह सुबहाना ताला की रजा और अल्लाह सुबहाना ताला की मोहब्बत हासिल करना, इस थीम को पकड़ कर चलिए कि उस थीम को थामिए कि मेरा रब, कभी भी ना उम्मीदें महसूस होती है, कभी भी कोई शिकवा महसूस होता है तो याद रखिए कि अल्लाह सुबहाना ताला बहुत रहमान है, ही हैज इट्स ओन प्लान्स, कि हर चीज के पीछे कोई हिकमत है, कोई तकलीफ से मैं गुजरे, कोई हादसे से गुजरे, कोई नेमतें भी मिल रही हैं, तो भी इसमें याद रखे कि अल्लाह आज रहमान है तो कल रहीम भी है, फिर इन नेमतों का गलत इस्तेमाल पे फिर अल्लाह सुबहाना ताला की रहमानियत रहीमियत में तब्दील होने वाली। ठीक, तो आगे चलते हैं जो कि रोजे जजा का मालिक है, यानी कि उस दिन का मालिक जबकि तमाम अगली पिछली नस्लों को जमा करके अल्लाह सुबहाना ताला जिंदगी का हिसाब लिया जाएगा, हर इंसान को इसके अमल का पूरा पूरा सिला और बदला मिल जाएगा। अल्लाह की तारीफ में रहमान और रहीम कहने के बाद मालिक रोजे जजा कहने से ये बात निकलती है कि वो बहुत ज्यादा मेहरबान तो है बल्कि मुनसिफ भी है, यानी कि अल्लाह इंसाफ करने वाला है, अल्लाह बहुत बड़ा इंसाफ करने वाला है। यानी कि रहमान और रहीम का मतलब है कि ओके बेटे ये भी खा लो, ओके बेटे वो भी खा लो, ओके बेटे मैं यहाँ से ये करना चाह रहा हूँ, ओके बेटे जो भी हम बच्चों के साथ रहमान कर रहे हैं, नो वी आर डिसिप्लिन एज वेल, एट द एंड ऑफ द डे हम बच्चों से मुहासबा लेते हैं कि हाँ आज क्या किए, वो पीरियड ऐसा अटेंड करे, वो क्लास ऐसी हुई, ये टेस्ट ऐसा करे, आंटी से ऐसी बात करे, हम लेते हैं ना, तो क्या है ये हमारा एक अदल का तकाजा है। तो अल्लाह सुबहाना ताला के अदल का तकाजा है कि वो मालिकी यौमिद्दीन है, रहमान और रहीम होने के साथ साथ वो हमें छोड़ नहीं देगा, ओके ये भी कर लिया छोड़ दो, लोगों को धोखा दे दिया छोड़ दो, लोगों का हक मार लिया छोड़ दो, नमाज में कोताही हो गई छोड़ दो, इस तरीके से नहीं। अभी दुनिया में मोहलत के साथ साथ अल्लाह सुबहाना ताला हमारी रस्सी ढीली करे हुए हैं, लेकिन अल्लाह क़यामत के दिन पूछने वाले भी हैं, और अल्लाह क़यामत के दिन रहमान और रहीम के साथ अल्लाह सुबहाना ताला की जो सिफत है, अल्लाह ताला अल्लाह ताला कहेंगे कि क़यामत के दिन जब हशर क़ायम होगा तो अल्लाह सुबहाना ताला फरमाएंगे एनुल जब्बार, और अल्लाह ताला पूछेंगे एनुल कहार, कहाँ है वो जब्बार, कहाँ है वो कहार, और फिर खुद ही फरमाएंगे कि आज अल्लाह सुबहाना ताला के अलावा कोई भी जो है ना हस्ती नहीं रहेगी। तो अल्लाह सुबहाना ताला का हक है कि वो जो नेमतें देंगे और जो जिंदगी देंगे उसके बाद उसका हिसाब लिया जाएगा।
एज ए मुस्लिम एज ए कुरान स्टूडेंट मुझे इस चीज का शऊर लेना है कि मेरी तमाम जिंदगी का एक एक लम्हे का हिसाब मालिक यौम दीन लेने वाला है और मालिक यौम दीन क़यामत के दिन रहमानियत नहीं होगी बल्कि कहार होगा। अल्लाह सुभान व तआला बहुत सख्त हिसाब लेंगे जब हिसाब लेने वाले हैं। दुनिया में जब दे रहे हैं छूट तो फिर दे रहे हैं, लेकिन जब हशर के दिन हिसाब लेंगे तो फिर अल्लाह सुभान व तआला के दूसरे जो है ना एट्रीब्यूट रहेंगे। तो हमें मोहब्बत के साथ साथ अल्लाह सुभान व तआला के एक खौफ भी रखना है कि हमें उसके साथ में खड़े होने का मौका आने वाला है ना। और इसकी ट्रेनिंग अल्लाह सुभान व तआला हमें दिन भर पांच मरतबा अपने सामने खड़े होकर करवा रहे हैं। आगे चलते हैं, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह सुभान व तआला की तीन सिफत हों, तीन आयतों में अल्लाह सुभान व तआला के बाद में डिस्क्राइब करने के बाद में हम अपने असली मुद्दे के बाद दुआ के आदाब में असली मुद्दे पे आते हैं। तो हम अल्लाह तआला से फरियाद करते हैं कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ऐ परवरदिगार मैं तेरी ही इबादत करती हूँ और तुझी से मैं मदद चाहती हूँ, है ना। कि हम जिसकी ड्यूटी करते हैं, हम जिसकी सर्विस करते हैं, वो पे भी हमें वही करे, है ना। हम दूसरी दूसरी जगह जाकर हम ड्यूटी करें, हम दूसरी दूसरी जगह जाकर न्याज करें, हम दूसरी दूसरी जगह जाकर चढ़ावे चढ़ाएं, दूसरों को भी राजी करें, वो नाराज ना हो जाए, ये नाराज ना हो जाए, ऐसा तो मैं नहीं कर सकती। मेरी तमाम राजी रजात, मेरी तमाम इबादतें, मेरी तमाम कुर्बानियां सिर्फ और सिर्फ किसके लिए है? रब्बुल आलमीन के लिए। मेरी तमाम चीजें अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए। बड़ी खुशी और जोश के साथ हम कह रहे हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, मैं तेरी ही इबादत करती हूँ। रियली हम अल्लाह की इबादत करते हैं? हम सिर्फ इय्याका में क्या है, इय्याका जो स्ट्रेस है सिर्फ में ऐड होता है ना, तो सिर्फ तेरी इबादत करती हूँ, हम अल्लाह को इतनी बड़ी बात का दावा कर रहे हैं। चेकलिस्ट तो कर लें, क्या मेरी आंखें अल्लाह की इबादत करती है? क्या मेरे कान सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की इबादत में लगे? क्या मेरी जुबान और दिल, क्या हाल है इनका? क्या रियली ये मेरे तमाम आजा अल्लाह की इबादत में जुड़े हुए हैं? क्यों मेरी दुआएं कबूल नहीं हो रही? इय्याका, मेरी जुबान और मेरे दिल और तमाम चीजें, मेरे जिस्म के आजा, मैं कोई हराम काम नहीं कर रही हूँ। तो जब इय्याका नअबुदु में असर आएगा तब अल्लाह की तरफ से मदद भी अल्लाह की आएगी, कि इय्याका नस्तईन में असर आएगा। मेरी दुआओं का कहीं फेल होने का ये वजूहत तो नहीं है कि मैं अल्लाह की भी इबादत कर रही हूँ, लोगों की भी रजा चाहती हूँ, फलां को भी मैं नाराज नहीं कर सकती, अपने नफ्स की भी मुझे तस्कीन करना है। तो हाउ कम मैं आई कैन से दैट कि मैं सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की ही इबादत कर रही हूँ? इस पॉइंट पर जरूर पॉन्डर करिएगा कि क्या मैं सिर्फ और सिर्फ अल्लाह कर रही हूँ, क्योंकि अल्लाह ही है जो इबादत के जो है ना इबादत के लायक है। अगर मैं अल्लाह सुभान व तआला की इबादत में कोई डंडी मार रही हूँ, अल्लाह के साथ किसी और की रजा भी मतलूब है, तो फिर नस्तईन की उम्मीद कहाँ से की जाए? ये मेरे और आपके लिए एक छोटा सा रिमाइंडर है कि अपनी जिंदगी में हम अल्लाह की ही इबादत करें। मेरे आजा जो उसी ने दिए हैं, मेरी जो जिंदगी, मेरे जो लम्हात हैं, अल्लाह की इबादत में ही गुजरे। अब सवाल पैदा होता है कि इबादत है क्या? इबादत क्या है? पांच वक्त की नमाज पढ़ लेना, रमजान आने से 30 रोजे रख लेना, है ना, फिर जकात देना फर्ज है, जिंदगी में अल्लाह ताला ने मुझे मोहलत दी तो मैं हज कर लूं, क्या यही इबादत है? कौन कौन एग्री करते हैं कि इबादत जो मैंने गिनवाई है, जो यही इबादत है, या इसके अलावा भी कोई इबादत है? इबादत है क्या, है ना? अल्लाह ताला से हम कह रहे हैं कि अल्लाह ताला मैं तेरी इबादत करती हूँ, अल्लाह ताला मैं तुझी से मदद मांगती हूँ, और हम इबादत का मतलब हम समझ रहे हैं कि हम अल्लाह सुभान ताला की नमाज पढ़ रहे हैं, अल्लाह ताला के लिए जिक्र कर रहे हैं, ये हमारी इबादत होगी, है ना। क्या यही मफहूम होगा इबादत का, जिसके जरिए से हम अल्लाह सुभान व तआला की मदद तलब करेंगे?
इबादत का मतलब होता है तमाम जो हमारी जाहिरी है, हमारी जो बातनी है, हमारी जो कौली है और हमारी जो फेली है, हमारी वर्बल हो या हमारी एक्शंस हो, हमारे इंटरनल हो या हमारी एक्सटर्नल हो, तमाम चीजें शदीद अल्लाह की मोहब्बत और अल्लाह की ताजीम की गवाही दे। इबादत एक बहुत वसी लफ्ज का नाम है। मेरे अंदर से अल्लाह की कोई सरकशी या अल्लाह के ताल्लुक से कोई जो है ना कोई अल्लाह के हुक्म के ताल्लुक से, अल्लाह से तो हम नहीं रखते, कि कोई अहकाम के ताल्लुक से हल्का लिया जाता है तो वो इबादत में शुमार नहीं है, है ना। तो इबादत क्या है, किसी ने लिखा है फर्मा बरदारी, बिल्कुल सही, कि शदीद तरीके की मोहब्बत और शदीद ताजीम की जाए। इस तरीके से जाहिरी तौर से, बातिनी तौर से, और क्या है इंटरनल एक्सटर्नल कौली और फेली, ये चार चीजों को हमको पॉइंट करना है और चारों में शदीद मोहब्बत होना और शदीद ताजीम के साथ। अब एग्जांपल, ए मदर इज कुकिंग ए फूड, ठीक है, मैं कुक कर रही हूँ, एज ए मदर मेरी जिम्मेदारी है कि मैं घर के न्यूट्रिशन का ख्याल रखूं, मैं बच्चों का ख्याल रखूं, उनकी सफाई का ख्याल रखूं, ठीक है। उसमें हम अगर अल्लाह ताला ने मुझे जिम्मेदारी दी है और इसका एहसास करते हुए, दुआएं करते हुए और हलाल और तैयब तरीके से मैं रिस्क तैयार करती हूँ कि अल्लाह से उम्मीद है कि अल्लाह सुभान तआला इस फेल को बेजारी से करना या फिर गुस्से से करना, मुझे ही काम लगता है इस तरीके से करने और उस नीयत के करने में इबादत के जो है ना तराजू में फिर हमारा फर्क आ जाता है। एक मर्द अगर हलाल तरीके से अर्न कर रहा है तो उसका पूरा तरीका कार, उसमें कोई जो है ना गलत काम नहीं कर रहा, सिर्फ अल्लाह के हुदूद के मुताबिक कर रहा है, तो अल्लाह सुभान ताला उस तमाम वक्त को इबादत में शुमार कर। तो बंदा मोमिन 24/7 इबादत की हालत में मशगूल हो सकता है। सुभान अल्लाह, इमेजिन इतना बड़ा वसी मतलब है। मैं अब भी अल्लाह की इबादत कर कोई, मैं अब भी नमाज पढ़ कोई, नॉट दैट वे। हम पूरी जिंदगी अल्लाह सुभाना ताला की इबादत में मशगूल है। हम अगर बैठे हैं अल्लाह की रजा के लिए अल्लाह का कलाम सुनने, तो ये भी अल्लाह सुभाना ताला की इताअत के लिए कर रहे हैं। हमने पढ़ा, हमने सुना कि अल्लाह की किताब पढ़ना फर्ज है, हमने इसमें सरेंडर किया, अपने आप को मशगूलियत से फारिग किया और अल्लाह की किताब के लिए फारिग होकर बैठ। अल्लाह सुभान ताला इन लम्हात को बेहतरीन इबादत के दर्जे में डालेगा। सुभान अल्लाह। तो इन दिस वे मुझे और आपको ये इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन में और मदद कैसे आएगी, एक फरिश्ता आएगा और इस तरीके से मदद की जाएगी, वैसे नहीं। अल्लाह की मदद भी उसी तरीके से होगी, 24/7 अल्लाह सुभान ताला मेरा और आपका मददगार होगा। अल्लाह सुभाना ताला फिल वक्त जो अल्लाह सुभाना की निशानियों को हमारे को दुनिया में क्या है, दारुल जो है ना हमारा इम्तिहान है, हमें अल्लाह सुभाना ताला की इसको महसूस करना है। अल्लाह सुभाना ताला की मदद, अल्लाह सुभाना ताला की जो है ना नुसरत गैबी होती है और उसे बंदे मोमिन के दिल में तस्कीन और खुशी के जरिए से उन चीजों को अतराफ में महसूस करते हैं। सुभान अल्लाह। तो आगे चलते हैं, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, कौन सी आगे दुआ, हम तेरी इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं, कैसी मदद, क्या मदद चाहिए, क्या दुआ है हमारी, इहदिना सिरातल मुस्तकीम। एक बंदे मोमिन की दिल से रो रो कर निकलने वाली अगर कोई दुआ है, अगर वाकई में हम कुरान का फहम रखते हैं, तो सबसे ज्यादा रोना हमें इस आयत पे आना, अल्लाह इहदिना सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह मुझे इससे ना भटका, क्योंकि वही रास्ता है जो जन्नत में ले जाने वाला। अल्लाह ना करे अगर कोई इस रास्ते से हट जाता है, अगर अल्लाह ना करे दुनिया की तमाम नेमतें उसके पैरों में आ जाती है, जिंदगी का हिस्सा बन जाती है, लेकिन सिरातल मुस्तकीम अगर उससे निकल जाता है तो दुनिया का वो सबसे बदनसीब इंसान कहा। तो मेरी प्यारी साथियों, मांगने की सबसे बेहतरीन दुआ क्या है, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, ऐ अल्लाह मुझे सिरात मुस्तकीम पर मरते दम तक कायम रखना, क्योंकि हम बहुत दुनिया को राजी कर लिए, हम बहुत भटक कर, थक कर, हार कर, हम अपने आप को आपकी तरफ सरेंडर करते हैं। अल्लाह हमें सीधे रास्ते पर चला, क्योंकि ये रास्ता जन्नत की तरफ जाता है। मेरी और आपकी ये, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाते हैं, एक हदीस का मफहूम है कि अल्लाह सुभाना ताला क्या है, अल्लाह ताला जिसे
मोहब्बत करते हैं, अल्लाह ताला जिसके साथ खैर का, मन युरीदुल्लाहु खैरा, अल्लाह सुभान ताला जिसके साथ खैर का इरादा करते हैं, फिर यफ़हु दीन, अल्लाह सुभान ताला उसे दीन की समझ अदा करते हैं। सुभान अल्लाह, इतनी बड़ी खुशखबरी है। तो और इसकी अहमियत कहाँ से पता चलती है? आपको पता है सूरह फातिहा का एक नाम क्या है? सूरतुस्सलाह है, यानी नमाज इस सूरह के बगैर मुकम्मल नहीं होती। अल्लाह को पता था कि ये क्या है, मांगने वाली, एक बार मांग लिया ऐसा है कि वन टाइम रिचार्ज, लाइफ टाइम एंजॉय करने का नहीं होता। एहदिना क्या है, इसे हर लम्हे मांगा जाए, हर दिन 17 बार मांगना फर्ज है। कितनी ज्यादा नीडेड है समझिए, ये कितनी ज्यादा बार बार इसे मांगने की जरूरत है, क्योंकि हम मांगते हैं फिर सरकश चीजें, माशरा फिर हमें बिगाड़ देता है, फिर हम अल्लाह के सामने खड़े देते हैं, अल्लाह इदा इदिना सिरातल मुस्तकीम, अल्लाह मुझे रीसीधा रास्ता दे। 17 मरतबा मस्ट है एंड 36 मरतबा अप्रोक्सीमेटली हम जो है ना दिन में मांगते ही रहते हैं। सो मच इम्पोर्टेंस कि अगर अल्लाह सुभाना ताला किसी को हिदायत देता है, खुश हो जाइए कि अल्लाह ताला ने आप लोगों को कुरान पढ़ने की, हम लोगों को कुरान पढ़ने की तौफीक दी, तो हिदायत इसी के जरिए से हमें नसीब होगी। अगर हम दुनिया की कोई परेशानी में घिरे हैं, कोई मुसीबत में हैं, कोई आजमाइश हमारी जिंदगियों में, ऑब्वियसली जिंदगी में चलती ही रहती है, एक या अदर तरीके से मोमिन आजमाया ही जा रहा होता है, लेकिन अगर इस लम्हे आप कुरान से जुड़े हुए हैं, अगर आपका दिल अल्लाह की रजा में खुश होता है और अल्लाह की नाराजगी के काम करके दुख होता है, तो खुश हो जाइए कि जिंदगी के आप बेहतरीन खुश नसीब लोगों में से। पूरी दुनिया अगर छिन जाए और हिदायत कायम रहे तो भी हम इंसान के जो है ना खुश नसीब होने की अलामत है। अगर पूरी दुनिया मिल जाए और सिर्फ हिदायत जिंदगी से हिदायत निकल जाए तो फिर वो रश के काबिल जिंदगी, वैसी जिंदगी से तो इंसान को जो है ना मौत अच्छी है कि इंसान की हिदायत और ईमान छिन जाए और उसे दुनिया की नेमत छिन जाए। ठीक, इतनी बड़ी चीज अल्लाह ताला ने हमें दी है। अब कोई नाशुकरी का, क्योंकि सूरह फातिहा का थीम क्या लेकर चल रहे हो? शुक्र। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हमें काफिरों में से नहीं पैदा करा, मुश्रिकों में से नहीं पैदा किया। सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दाल्लीन। फिर अल्लाह ताला से हम मांग रहे हैं कि हमें उन लोगों का रास्ता दिखाइए जिन पर आपका इनाम हुआ, और उनका नहीं दिखाइए जिन पर दौलीन हुआ, जो भटक गए। ठीक, तो क्या कर रहे हैं हम यहाँ पर? सिरात अल्लज़ीना अनअमता अलैहिम, अल्लाह ताला उन लोगों का रास्ता दिखाइए, अल्लाह ताला जो आप जिससे आप राजी हो चुके हैं, और उनका नहीं दिखाइए जिन पर आपका गजब हुआ है। ठीक, जो गैरिल मखदूबी जो है ना, वो गजब में कौन घिरे? जो इल्म रखने के बावजूद भी गफलत में थे। ठीक, और वलद्दालीन में जो थे वो थे जो इग्नोरेंट थे, जो है ना इग्नोरेंसी की वजह से जो है ना दौलीन में आ गए थे। तो दोनों कैरेक्टर्स जो है ना मोमिन को, हमारे को एज ए मोमिन नहीं होना चाहिए। किसका होना चाहिए? अनअमता अलैहिम। अनअमता अलैहिम में अब इसके जवाब में अब कितने कैरेक्टर्स आपको दिखाई देंगे, इंशाल्लाह हम पॉइंट करते जाएंगे कि अनअमता है, मकदूब है या दौलीन। अब क्योंकि हम ये दुआ मांग रहे हैं, सूरह फातिहा को थोड़ा सा वक्त ज्यादा लगा है, लेकिन याद रखिए अब हमको क्या करना है, कुरान को इस नुक्ते नजर से पढ़ते जाना है कि फौरन क्लिक हो जाना, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, बोलते हाँ अनअमता अलैहिम, इनके कैरेक्टर्स मुझे लेने ना है ना। फिर उसके बाद में आता है हुमुल काफिरून, नहीं नहीं कुछ छोड़ देना, इनके नहीं, इनके कैरेक्टर्स मुझे नहीं लेने। इस तरीके से अपने आप को कैटेगराइज करना है, क्योंकि कुरान एक अमल की किताब है। कुरान क्या है? ईमान। किसी ने सही कहा है कि जो ईमान है इट्स नॉट ए नाउन, इट्स ए वर्ब। कुरान भी क्या है? वर्ब है, अमल करने की चीज है। तो अमल करने के लिए एटलीस्ट हमारे ब्रेन में ये तीन कैटेगरीज आ जाना चाहिए, अनमता होना है, मकदूब नहीं होना है, और दौलीन। अब इसके जवाब में अल्लाह सुभाना ताला ने, और आमीन कहना जरूरी होता है कि जब भी हम इस पे पढ़ते हैं तो आमीन कहना चाहिए, कि फरिश्ते भी इसके साथ आमीन कहते हैं। ठीक, उसके बाद